पहले सिनेमा हॉल था ये, भगवती सिनेमा हॉल। तो हम अभी बच्चों के लिए बुक्स वगैरह लेने के लिए आए थे। ये बुक्स वगैरह लिए हैं ये। संदीप तो हम अभी चलते हैं यार। संदीप चले तो आ जाओ 2 मिनट पार्टी के लिए। तो अभी ट्रैक्टर में गेहूं आ गए हैं। अभी गेहूं डाल दिए हमने और ये मिस्टर संदीप कुमार बैठ गए हैं और भाई साहब राजेश कुमार भी बैठ गए हैं। और हमने गेहूं यहाँ लगा दिए हैं, देखो अंदर। कल तुड़ाया था और आज गेहूं आ गया। When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping, pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, swola, swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping, pocket, swola, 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 swola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap popping, pocket, swola, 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 swola. Swola, swola, swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, swola, swola. और सामने से दोस्त आ रहा है मेरा अमन। हेलो भाई साहब। और ये अपने भाई साहब हैं आनंद कुमार। आनंद भाई डालना पड़ा भाई, दोस्त डालना पड़ा भाई, सच्ची बनती है।
अंकल बैठे हैं, कोई समझ ना पाए। गलत मुंह छोड़ते सुन नहीं पाए। वो लगता है वो तो मैं भैया बोल रहा था, लेकिन रुका नहीं, चले गए। संदीप पर देखा गया, तो अभी चलते हैं संदीप पर घर। गया है, अभी हम आ गए संदीप पर घर। अभी चाय पानी पीते हैं यहीं पे। तो ये बैठा का संदीप पर की। हेलो गाइस, अभी हम नींबू पानी पी रहे हैं गाइस। संदीप ने कहा भाई बैठा ले। और अभी मंदिर में आरती हो रही है। जो गेहूं लेके आया था भाई साहब, वो अभी अपना ट्रैक्टर लेके जाएगा। बच्चे एंजॉय कर रहे हैं, ट्रैक्टर पे झूल गए। ओ बैक होगा, बैक होएगा, अरे बात नहीं, बैक होएगा, ट्रैक्टर बैक होएगा। बेटा ध्यान से, कभी गिर जाओ। ये देते, आराम से बैठ जाओ। और अभी छोटू भी झूलेगा। आराम से बिठाओ भाई, आराम से। और ये देखो सतीश कुमार। तो अभी संदीप भर के गेहूं हेलो गाइस, लेके आएंगे ऊपर। आज ये छत्ता संदीप भर के काफी गेहूं डाल दिए, थोड़ी ही हार चढ़ गई है, कोई काम बात नहीं, बेस्ट ऑफ लक, काम करेंगे पूरा। और वो हमारे भाभी जी है। हेलो। ये रजनेश जी और संदीप जी, देखो कितनी मेहनत करते हुए। मैं तो जो मेरा बात है मां पे सर पकड़ पकड़ आए। संदीप का साथ टूट गया भाई। और हमारे घर का व्यू कुछ इस तरह से है। अशोक का पेड़ है, बॉटम पाम है, शीशम है।
चलेगी मेरा तो गाइस आपको आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके बताना एंड इस वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल के ऊपर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो एंड इसी के साथ मैं आपको मिलता हूँ नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय। No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass.